तुमने क्या कर दिया? एक सीक्रेट जानना है? एक टॉप एक्सपर्ट्स की टीम फूंक रही है जान फैमिलीज के बेशकीमती आइटम्स में। ये वो शिप है जिसे मेरे पर दादा ने बनाई थी। इसे ठीक किया जा सकता है, वो भी एकदम गुप्त तरीके से। ये मेरे परिवार की है, मेरी विरासत है। ये तो उनके लिए बहुत बड़ा सरप्राइज होगा। सीक्रेट रेस्टोरेशन को पावर बाय मोटोरोला शुरू हो रहा है 13 जुलाई से हर गुरुवार और शुक्रवार रात 7:15 बजे हिस्ट्री टीवी 18 पर।